वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने उज़्बेकिस्तान में कफ सिरप पीने से हुई 19 बच्चों की मौत मामले में अलर्ट जारी किया है। WHO ने कहा कि भारत के मैरियन बायोटेक द्वारा बनाए गए 2 खांसी के सिरप बच्चों को नहीं पिलाया जाना चाहिए। सिरप के नाम एम्ब्रोनॉल सिरप और DOK1 मैक्स है। इन दोनों सिरप को नोएडा स्थित कंपनी मैरियन बायोटेक बनाती है। WHO ने कहा कि जांच में पाया गया है कि दोनों सिरप अच्छी क्वालिटी के नहीं हैं। इनमें दूषित पदार्थों के रूप में डाइथिलीन ग्लाइकोल या एथिलीन ग्लाइकोल की सही मात्रा शामिल नहीं है।